अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है भाईजान, ठीक हो? क्या नाम भाईजान दा? सफदर साहब ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ WhatsApp है नंबर? WhatsApp ਦਾ ਨੰਬਰ ਇਹਨੇ ਕਿ ਦੱਸੋਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿਖਾਵਾਂਗਾ। ਨਿੱਕੇ ਕੋਲ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਨੰਬਰ ਹੈ ਜੀ ਹੁਣ ਵੈਸੇ ਯਾਦ ਜੇ ਯਾਦ ਹੈ ਤੇ ਦੱਸ ਲਓ, ਕਹਿ ਰਹੇ ਵਰਨਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। मेरा अपना है 0346 जी 5933 जी 637। ये WhatsApp का नंबर है? व्हाट्सएप पे भी है, मोबाइल पे भी। हाँ बस फिर ठीक हो गया, फिर ज़बरदस्त हो गया। अच्छा ये कितों लेके आ रहे हो सर जी? इसराइल में। इसराइल में ये तो अच्छा अच्छा। बहुत सोहने ने माशाल्लाह, बहुत सोहने। ये केड़ी नस्ल दे ने? ये बलैती है, एक देसी है। अच्छा साई वाली है। अच्छा अच्छा, ये बलैती है, वो साई वाली है। वो साई वाला है। अच्छा अच्छा, वो नजर आता है। अच्छा अच्छा, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। ते के डिमांड पे करते हो? के मंगते हो इन्हों? 45,000। अच्छा 1,35,000। अच्छा एक सही। अगर ट्रे इकट्ठे फिर कहते बच्चे नाला दे बंदे मैं तो एक मिनट मंगया अच्छा गल कर सीधी 5,000 हो गया ये देगा आखिरी को समझाया तेरा के लेना हां हां 3,95